قادیانی کون ہے، احمدی کون ہے اور یہ کہاں سے آئے، اس میں حرج ہی کیا اگر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہہ دیں تو؟ اب لوگوں کا یہ بھی اعتراض ہے کہ دیکھو آپ کو کیا تکلیف ہے، وہ اگر اپنے آپ کو مسلمان کہتے بھی ہیں تو آپ کی صحت پہ کیا فرق پڑ رہا ہے؟ جو 1857 کی وار آف انڈیپینڈنس تھی، اس وار آف انڈیپینڈنس سے پہلے یہ برٹش ایسٹ انڈیا کمپنی، برٹش یہاں پہ آئے، یہاں پہ انہوں نے اپریشن ہوا، انہوں نے وہاں سے کوئین کو سگنل کیا کہ جی یہاں پہ فوجیں بھجوا دیں، یہ جگہ بڑی رائپ ہے، اور انہوں نے یہاں پہ حملہ کیا اور یہاں پہ ایز کالونائزرز کے طور پہ یہ لوگ یہاں پہ آئے، تو آگے سے ریزسٹنس فیس کرنا پڑا ان کو مسلمانوں اور ہندوؤں کے ہاتھوں، اور اس ٹائم پہ ہوا یہ کہ جو ان کے جنرلز تھے انہوں نے یہ باتیں آن ریکارڈ یہ کہی تھیں کہ یہ جو مسلمان ہیں ان سے ہم تب تک ہمیں چین نہیں آئے گا جب تک کہ ہم ان کا جہاد والا فلسفہ غائب نہ کر دیں۔ اچھا، اسی دوران جو ہے جو غلام مرزا احمد نامی ایک شخص تھا جس کا تعلق قادیان سے تھا، یہ شخص جو تھا یہ نمودار ہوا۔ اچھا، یہ شخص جو تھا اس ٹائم پہ ہی واز اے ڈبیٹر، ہی یوز ٹو ڈبیٹ ود کرسچنز، ہی یوز ٹو ڈبیٹ ود ہندوز، اینڈ ہی واز ویل ریپیوٹیڈ فار دیٹ، مطلب ایز اے ڈبیٹر ہی واز، ایز این آرٹر اینڈ اے ڈبیٹر ہی واز ویل نون۔ ہوا اس کے بعد یہ کہ اس کا پھر اسٹیٹس اس نے اپنا اپ گریڈ کرنا شروع کیا، ٹھیک ہے، اور اس نے یہ کہا کہ پہلے اس نے کہا کہ جی میں مجدد ہوں، کیونکہ وہ جو مجدد آپ کو ہر 100 سال کے بعد آتا ہے حدیث کے مطابق، اس نے کہا میں وہ ہوں، پھر اس نے کلیم کیا کہ میں مہدی ہوں، پھر اس نے کلیم کیا کہ میں نبی ہوں، اور وہاں پہ جا کے یہ بات جو ہے یہ اس جگہ پہ پہنچ گئی جہاں پہ جو مین اسٹریم مسلم باڈی تھی انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کرنے سے انکار کیا۔ بہرحال کچھ اس کے فالوورز تھے، بیکاز میں نے بتایا کہ ہی واز اے گڈ آڈیٹر، ہی واز اے گڈ اسپیکر۔ جو مشکوک بات تھی وہ یہ تھی، اور یہ آن ریکارڈ بات ہے، کہ اس نے ایک کتاب لکھی جس کا نام تھا دا برٹش گورنمنٹ اینڈ جہاد، اردو میں اس کا نام ہے گورنمنٹ انگریزی اور جہاد، اور یہ جو کتاب ہے اس میں اس نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ ہم لوگ جو فائٹنگ والا جہاد ہے وہ ہم نہیں کریں گے، اب وہ منسوخ ہو چکا ہے، اس کی اب کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور اس نے دلیل اس کی یہ دی کہ جب عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو وہ خنزیر کو مار دیں گے اور کراس توڑ دیں گے اور جنگیں ختم ہو جائیں گی، تو اس لیے میں آ چکا ہوں اور اب کوئی جنگیں نہیں ہوں گی، اور اس لیے جہاد جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ ہاں، وہ جہاد میں نفس والا معاملہ جو ہے وہ آپ کرتے رہیں، آپ اپنی مساجد میں، آپ اپنی عبادت گاہوں میں بیٹھ کے اللہ اللہ کرتے رہیں، وہ ٹھیک ہے، لیکن اب جو ہے وہ جہاد نام کی چیز نہیں ہوگی۔ تو یہ تو بالکل ایگزیکٹلی وہی ایجنڈا ہے، یہ وہی لائن ہے جو کہ برٹش پہلے سے کہہ رہے تھے، اور جو ان کو چیز چاہیے تھی وہ ان کو پلیٹ میں مل گئی۔ اور دوسری بات یہ جو چینج آیا عقیدے کا، یہ وہ عقیدے کا چینج تھا جو پوری اسلامی تاریخ میں نہیں ہوا تھا کبھی، سوائے ان لوگوں کے جن کے خلاف جہاد کا حکم ہو گیا، جیسے مسلمہ کذاب، یعنی ایسے جو جھوٹے پروفٹس آئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تھی کہ میرے بعد جو ہے وہ ایسے جھوٹے کذاب آئیں گے، بلکہ دجال آئیں گے، دجالون و کذابون، اور اس میں یہ مسلمہ کذاب بھی تھا، اس میں اور بھی بڑے بڑے لوگ آئے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا اسلام کے بعد، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد نبوت کا دعویٰ کیا، اور یہ تمام مسلمانوں میں اجماع کی حیثیت سے کنسنسس، اس پہ تو کبھی اختلاف ہوا ہی نہیں مسلمانوں میں، اور اس کے بارے میں 200 سے زائد احادیث موجود ہیں اور قرآن کی آیات موجود ہیں جہاں پہ یہ بات کلیئر ہے کہ نبی کے بعد کوئی اور نبی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی کہہ دیا کہ ہم نے آج کے دن تمہارا دین مکمل کر دیا، تم پہ اپنا فیور کمپلیٹ کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی زبان مبارک سے یہ بات ارشاد فرمائی کہ لا نبی آبادی، میرے بعد میں کوئی نبی نہیں آ رہا، اور کئی ایسی احادیثیں میں آگے جا کے بتاؤں گا جہاں پہ آپ نے ذکر کیا کہ کچھ بھی ایسا نہیں ہونے والا۔ اچھا، اب بات یہ ہوئی کہ چونکہ یہ ایک ایسا فتنہ کھڑا ہوا مسلم امت میں جہاں پہ ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کر دیا، تو ظاہری بات ہے جو مین سٹریم باڈی ہے مسلمز کی، اس میں سے تو کوئی بھی مکتبہ فکر، چاہے سنی ہو، شیعہ ہو، دیوبندی ہو، بریلوی ہو، اہل حدیث ہو، حنفی ہو، شافی ہو، مالکی ہو، حنبلی ہو، کسی نے بھی اس کو نہیں مانا تھا، کسی نے بھی نہیں۔ یہ یعنی تمام جو مین سٹریم باڈی ہے جو ہے نا مسلمانوں کی، اس میں سے نو ون ہیڈ دس عقیدہ کہ نبی کے بعد کوئی اور نبی آ سکتا ہے۔ یعنی آپ کو اللہ تعالیٰ نے جو قرآن مجید میں کہہ دیا خاتم النبیین، تو بات ہی ختم ہو گئی۔ تو اس لیے دوسری بات جس نے اس مسئلے کو مزید خراب کیا وہ یہ کہ مرزا غلام احمد کی جو سٹیٹمنٹس تھی مسلمانوں کے بارے میں، وہ انتہائی پریشان کن سٹیٹمنٹس ہیں، اور جو اس کی کتابیں ہیں اس میں آپ کو یہ کلیئرلی مل جائیں گی
वो गालियां इतनी गंदी और गलीज हैं कि कोई डिसेंट आदमी अपने बहन के सामने, अपनी मां के सामने जिक्र नहीं कर सकता। ना सिर्फ उसने कहा कि मुसलमान काफिर हैं, यानी वो शख्स जो मुझ पर ईमान नहीं लाता वो काफिर है और बदतरीन किस्म का काफिर है, उसने खबीस कहा, उसने कहा ये मतलब कुत्ते हैं, ये फलाने बड़े, और उसके अलावा बड़ी बड़ी गालियां, मैं वो जिक्र नहीं करना चाहता, बड़ी बड़ी गालियां कि ये फलां की औलाद है, ये फलां की औलाद है, और इसकी किताबें भरी हुई हैं। वो मेरे पास अभी यहां पे एक फाइल पड़ी हुई है, अगर टाइम मिला दिखाऊंगा। एक इसकी किताब शुरू ही होती है उस पर इसने अगले पहले 4-5 पेजेस पे लिखा हुआ है लानत लानत लानत, सिर्फ लानत लिखी हुई है, यानी लानत लानत लानत, यानी खुद हाथ से लिखी हुई लानत लानत। ये किताब स्टार्ट हो रही है, पहला सफा लानत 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 लानत, फिर लानत लानत, फिर अगला पेज फिर लानत लानत। यानी मुझे बताएं, ये चलो नबी तो दूर की बात है, ये कोई आम सेंसिबल आदमी भी इस तरह बात नहीं करता। और देखो, हम इस्लाम के अंदर सबसे पहली चीज क्या है कि फौज गुफ्तगु नहीं होनी चाहिए, बंदा सीधी बात करे, सीधी बात करे। अब कई लोग हैं जो कि मुख्तलिफ जो मौलवी हजरात हैं, जब वो कोई फजूल बात करते हैं, गंदी जुबान इख्तियार करते हैं, तो लिबरल तबका फौरन भड़क उठता है कि ये देखो ना कैसी, ये मौलवी कैसी जुबान इख्तियार कर रहे हैं। तो हम कहते हैं अच्छी बात नहीं है गंदी जुबान इख्तियार करना, हम मानते हैं ये बात, लेकिन फिर इसके बारे में भी तो कोई फतवा देना कि ये जो गंदी जुबान इसने अपनी किताबों में जो है ना इस्तेमाल की हुई है, ये इतनी गंदी जुबान है। और मैं ये नहीं कह रहा कि एक दो बातें, भरी हुई हैं किताबें, भरी हुई हैं गंदी बातों से। और जो कुछ वो है, वो जो पढ़ना चाहे, उसको शौक हो वो पढ़ ले, इसमें ऐसा कोई मतलब इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आराम से बहुत इजीली आपको ये सारा टेक्स्ट मिल जाएगा, इसमें कोई ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो कोई सेंसिबल आदमी ऐसे काम हम एक्सपेक्ट भी नहीं करते। और दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि देखें, अगर एक इंसान का आपने किरदार को जज करना है ना, तो मैं कहता हूं उसको गुस्से की हालत में देख लें। अगर एक इंसान का आपने कैरेक्टर जज करना है ना, उसको गुस्से में देखो। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्से की हालत में क्या करते थे? लोगों को माफ़ करते थे। आपका चेहरा कभी कभार सुर्ख होता, एक बात कहते, लेकिन कभी आपके मुंह से गाली निकली हो, यानी कुफार के खिलाफ भी गाली निकली हो? नहीं निकली। आपने बददुआ जरूर दी कि या अल्लाह इनको बर्बाद कर दे फलां लोगों को, लेकिन इससे ऊपर नहीं गए आप। हालांकि ये वो लोग थे जो अल्लाह के दुश्मन थे, जिन्होंने कसम खा हुई थी कि नबी को छोड़ना नहीं है, लेकिन फिर भी आपने अपनी जुबान को कंट्रोल किया। बल्कि सईद आयशा ने एक दफा यहूदियों को कुछ ज्यादा कह दिया, तो आपने कहा आयशा ऐसा मत कहो कि अल्लाह ताला जो है ना वो जेंटल है और जेंटलनेस को पसंद करता है। तो अब एक बंदा है, वो नबूवत का दावा भी कर रहा है, और उसकी किताबें आप उठा के देखें गालियों से भरी हुई हैं, और वो भी किसको गालियां निकाली हैं? मुसलमानों को, मेन स्ट्रीम मुस्लिम बॉडी को निकाली हैं गालियां कि ठीक है वो चाहे जो मर्जी करता हो, लेकिन अगर मुझे नहीं मानता तो फिर वो फलाएं और फलाएं और फलाएं। तो इनका जो स्लोगन है अहमदी मूवमेंट का, ये सब जानते हैं, वो है कि लव फॉर ऑल हेट्रेड फॉर नन। स्लोगन तो बहुत अच्छा है, लेकिन किताबें आपकी बिल्कुल इसकी ऑपोजिट हैं। तो ये एक बहुत बड़ा मसला है जो कि हमारे सामने इस वक्त मौजूद है। तो अकीदे का ह्यूज डिफरेंस था, ये कोई छोटी बात नहीं है, इट इज़ अ ह्यूज डिफरेंस ऑफ अकीदा। यानी वो चीज़ जो कि एक इस्लाम, यानी इस्लाम और कुफर में फ़र्क ये है, अगर एक बंदा कहे जी मैं अल्लाह को मानता हूँ, रसूल को नहीं मानता, मैं अल्लाह को मानता हूँ, मैं यौमुल क़यामा को नहीं मानता, तो बड़ी अजीब बात है, फिर मुसलमान कैसे हैं आप? तो जो बेसिक प्रिंसिपल्स हैं उसमें क्या है कि एक इंसान 6 आर्टिकल जो फेथ हैं, आमना बिल्लाही व मलाइकतिही व कुतुबी व रुसुली व यौमिल आखिर वल क़दर खैरी व शर, ये 6 चीज़ें आर्टिकल ऑफ फेथ, इसमें कोई इख्तलाफ नहीं उम्मत का, लेकिन इसने इख्तलाफ डाला। क्यों कहा कि ये जो अंबिया की बात है ये सिलसिला भी ख़त्म नहीं हुआ, ये चल रहा है और चलता रहेगा, यानी इसके बाद भी दरवाज़ा खुला हुआ है, हो सकता है कल को कोई और पैदा हो जाए। और दूसरी बात ये कि हमारे 5 पिलर्स हैं इस्लाम के, यानी सारे मानते हैं कि जी कलमा तैयबा है, नमाज है, रोज़ा है, ये सारी जो सबको पता है चीज़ें हमारी होनी चाहिए। तो कोई इसी का मुनकर हो जाए कि जी चले मैं रोज़े को नहीं मानता और फिर भी अपने आप को मुसलमान कह रहा है, या वो कहे कि मैं मुसलमान हूँ, मैं नमाज को ही नहीं मानता, नमाज है ही नहीं इस्लाम में। तो ये वो चीज़ें जो एक इंसान को इस्लाम से खारिज कर देती हैं। दूसरी बात ये कि जो लोग ये कहते हैं कि जी इसमें हर जी क्या अगर वो अपने आप को मुसलमान कह दे दो। अब लोगों का ये भी इतराज़ है कि देखो आपको क्या तकलीफ है, वो अगर अपने आप को मुसलमान कहते भी हैं तो आपकी सेहत पे क्या फ़र्क पड़ रहा है? हमारी सेहत पे फ़र्क पड़ता है। वो फ़र्क ये है कि क्या, मैं फौज के हवाले से बात करता हूँ, क्या कोई भी शख्स जो है जनरल की वर्दी पहन के मार्केट में घूमना शुरू कर दे कि जी मैं जनरल सो एंड सो हूँ, तो आप उसको मान लेंगे? कोई बंदा कहे जी सूट बूट पहन के आ जाए, बड़ी अच्छी सी गाड़ी से उतरे और कहे जी मैं लंदन से एम्बेसडर आया हूँ यूके का, और मैं आपको बताऊंगा कि लंदन वालों की पॉलिसी क्या है, आप उसको मान लेंगे?
कोई क्रेडेंशियल्स होने चाहिए ना, कोई ऐसे तो नहीं कि जो बंदा जो क्लेम कर दे उसको मान जाए। तो क्या डेफिनेशन, मुसलमान की डेफिनेशन क्या है? क्या क्यों बंदा अब कल को यहूदी कहना शुरू कर दे हम मुसलमान हो गए, ईसाई का यहां मुसलमान हो गए, तो कहने से तो कोई नहीं होता। तो ऊपर से ये बंदा कि जो ब्लेटेंटली कहे कि मैं तो नबी के बाद नबी मानता हूं एक और मैं समझता हूं कि शरीयत मोहम्मदी से आगे अब एक और शरीयत आ चुकी है, ये तो मैं आपको बताऊं, ये तो क्रिश्चियंस ने भी ऐसा नहीं किया यहूदियों के साथ। जब क्रिश्चियनिटी का फेथ आया था तो उन्होंने ये नहीं कहा कि हम जो मर्जी कह लो हम यहूदी ही हैं, उन्होंने कहा नहीं हम यहूदी नहीं, हम नसरानी हैं, हम लोग क्रिश्चियंस हो रहे हैं। हालांकि थे ये भी जूस की लाइन से निकले थे ना, लेकिन उन्होंने कहा कि थे हम मूसा के बाद अब ईसा को मान रहे हैं तो हम ईसाई हैं, हमें आप यहूदी मत कहें। तो अगर वो कहते नहीं आप हमें जू माने, अब ये जो वर्ल्ड में दुनिया में जूज हैं, आप उन्हें कहें जी मैं जू हूं, वो आपको जू मान लेंगे? कभी भी नहीं मानेंगे वो आपको। कहते हैं जू जो है वो नस्ल, मतलब नस्ल दर नस्ल चलता है, आप जितना मर्जी कह लें नहीं असल में मैं यहूदी हूं, जो मर्जी आप कह लें मैं यहूदी हूं असल में, वो कभी भी नहीं मानेंगे आपको, कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। उनको तो किसी ने नहीं कहा कि जी आप ये देखें ना हम लोग अमेरिका आ रहे हैं, मुझे जूश उस पर नेशनलिटी पर आने दें, जूश मेरा जो ना रिलीजन डाल दें और मुझे आप पर्क्स दें जो आपको मिलते हैं, बैंकों में मैं जाऊंगा मुझे इंटरेस्ट फ्री लोन मिलेंगे। बिकॉज जूज आपस में जब लोन्स करते हैं तो वो एक दूसरे को इंटरेस्ट नहीं देते, वो कहते हैं नॉन जेंटाइल्स को आप देंगे, यानी क्रिश्चियंस को और मुस्लिम से और एथियस से जब आप डील करेंगे उनको आप टिका के इंटरेस्ट चार्ज करें, आपस में यहूदी यहूदी को इंटरेस्ट नहीं देता। तो अब मैं चाहूंगा जी मुझे पर्क्स चाहिए यहूदियों वाले, मैं अमेरिका चला जाऊं सेटल हो जाऊं, हॉलीवुड में बड़ा काम हो जाएगा मेरा, क्योंकि पूरा हॉलीवुड जो है वो ज्यादातर वहां पे ज्यूइश लॉबी चला रही है। तो इस तरह तो कोई नहीं एक्सेप्ट करता कि कोई बंदा कहे, आप इवन आईवी लीग यूनिवर्सिटी में चले जाएंगे जी मैं हार्वर्ड का स्टूडेंट हूं, कौन रखेगा आपको? लाते मार के बाहर निकाल देंगे। व्हाई? बिकॉज यू डोंट हैव द क्रेडेंशियल्स टू बी देयर। किसी भी इदारे में, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में ऐसे नहीं आप अपने आप को लेबल करते, उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स होती हैं। बिल्कुल इसी तरह से इस्लाम की भी कुछ फंडामेंटल रिक्वायरमेंट्स हैं कि अल्लाह को एक मानो, कुरान मजीद को अल्लाह की आखिरी किताब मानो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानो। इसमें तो पूरी उम्मत का इजमा है, किसी से हमारा इख्तलाफ नहीं है इस मामले पर कि हमारा अल्लाह एक, हमारा रसूल एक, हमारी किताब एक। और इसी बुनियादी अकीदे को कोई बंदा आके छेड़ दे और कहे नहीं मैं फिर भी मुसलमान हूं, मानो ना मानो मैं मुसलमान हूं, तो ये इनजस्टिस नहीं है, ये यानी अनफेयर नहीं है? ये रैशनैलिटी में समझ आती है बात की एक बंदा क्लेम कर दे हालांकि वो हो ना। तो असल बात ये है, हर बंदा जो अपने आप को मुसलमान कह देता है वो हो नहीं जाता, उसके लिए कुछ शरायत है। हर बंदा जो अपने आप को कह दे जी मैं सर्जन हूं, वो हो नहीं जाता, सर्जन होने की भी शरायत है। अगर यहां पर कसाई दाखिल हो जाए, उसके हाथ में टोका और छुरी हो और कहे जी बिस्मिल्लाह मैं सर्जन हूं, आप मान जाएंगे उसकी बात को? आप कहे नहीं मैं नहीं मानता तुम कसाई हो, कहकर नहीं ये ह्यूमन राइट्स वायलेशन है, मैं सर्जन हूं आपको मानना पड़ेगा मैं सर्जन हूं। भाई नहीं मानते, तुम्हारा हुलिया देखो, तुम्हारे अंदर वो क्वालिटीज नहीं है सर्जन वाली, तुमने एमबीबीएस की डिग्री नहीं हासिल की। तो अब ये वही बात है कि जी हमें कैसे कहती है नॉन मुस्लिम? भाई तुम लोगों ने खुद एक ऐसी बात की है जो मेन स्ट्रीम बॉडी ऑफ मुस्लिम में कभी इख्तलाफ हुआ ही नहीं, तुम लोगों ने इख्तलाफ डाल दिया, 1400 साल में यह मसला खड़ा नहीं हुआ। मैंने बताया किसी मकतबा फिक्र का यह इशू नहीं था, आपने इशू खड़ा कर दिया। अब फिर भी हम कहें नहीं नहीं बिस्मिल्लाह तुम मुसलमान हो, तो ऐसे तो नहीं बात चलती। तो लॉजिकल बात है, रैशनल बात है, इस पे मसला है। तो ये इनमें से अगर कोई ये कहे कि जी मैं मुस्लिम हूं और इसको प्रोक्लेम करता है जबकि आईन ने कह दिया हुआ तुम नॉन मुस्लिम हो, यानी मुसलमान की डेफिनेशन आईन ने बता दी, मैंने आपको पढ़ के सुना दिया, दिखा भी दिया। ये अगर कहे ना कि अगर ये अपने आपको कहना कि जी हम अहमदी फिरका हैं, हम अहमदी हैं, हम कादियानी हैं, हम लाहौरी हैं, जो कह दें अपने आपको, और साइड पर हो जाए और अपनी इबादतें करें सब कुछ, लेकिन इस्लाम के नाम मत अपनाएं, ये ना कहें कि हमारी भी मस्जिद है, हमारी भी नमाज है, रोज़ा, ये चीज़ें, यानी ये क्या होता है, ये लोग जो है ना इसको शरीयत में जिंदीक कहते हैं। जिंदीक जो है ना ये, क्योंकि शरीयत में ना मुख्तलिफ टाइटल्स हैं, एक है मुस्लिम है, काफिर है, मुनाफिक है, जिंदीक है। जिंदीक बेसिकली होता है जो टर्मिनोलॉजी सारी मुसलमानों वाले यूज़ कर रहे हैं लेकिन उसका मफहूम बिल्कुल फ़र्क है। तो फरेब यानी बाकी जो आम मेन स्ट्रीम मुसलमान है वो धोखे में आ रहे हैं, मतलब ऐसा ही है कि मैं एक काउंटरफिट शॉप खोल लेता हूँ और वहां पे बेचना शुरू कर। अब मैं अगर ये पेन है मिसाल के तौर पे ना, अब ये जिस कंपनी का भी पेन है, ठीक है, श्नाइडर का है, जिसका भी है, मैं ये जो पेन है इसके नाम की दूसरी कंपनी बना के शुरू बेचना शुरू कर देता हूं, तो श्नाइडर वाले मुझे क्या कहेंगे? कहेंगे भाई आपने ये पेन बेचना है, बेचो श्नाइडर मत कहो उसको, व्हाई आर यू कॉलिंग इट श्नाइडर, तुम्हारी कंपनी तो नहीं है श्नाइडर की, तो ये पेन क्यों बेच रहे हो सेम नाम के साथ? शक्ल भी वही, हुलिया भी वही, अगर तुमने बेचना है जरूर बेचो, नाम बदल दो भाई, कुछ और कह दो इसको, क्योंकि तुम श्नाइडर नहीं हो। यही इशू हमारे साथ है। हम कह रहे हैं आपने अहमदी कहना है अपने आप को, जरूर कहें, आप कादियानी कहते हैं जरूर कहें, लेकिन ये नहीं कहते अपने आप को, ये कहते हैं मुसलमान है, और इससे आम मुसलमान धोखे में आ रहा है। वो इनकी, अब ये उनकी मसाजिद में जा रहा है, साथ देख रहा है क्या हो रहा है, उधर से वो दूसरी उनको पट्टी पढ़ाई जा रही है कि ये ऐसे है, खातिमुन्नबीयीन का मतलब ये नहीं है, वो है,
ये हमारे लिए प्रॉब्लम है. तो इसलिए मैंने कहा कि अगर ये माइनॉरिटी के तौर पर रहना चाहते हैं, वी हैव नो इशू विद दैट. और मेरा ख्याल है, मैंने जितने भी स्कॉलर से बात की है, वो कहते हैं जी अगर आईन के मुताबिक ही अगर एज ए माइनॉरिटी अपने आप को डिक्लेयर कर देते हैं, आज इनका जो खलीफा है वो आगे कहते हैं कि जी मैं पाकिस्तान के आईन को मानता हूँ, सबसे पहली बात. नंबर दो, मैं कहता हूँ हम लोग माइनॉरिटी में हैं. नंबर थ्री, हम आप पे कुफर के फतवे नहीं लगाते, हम अपने आप को सेपरेट कर रहे हैं आपसे. तो ठीक है, करो बिस्मिल्लाह, व्हाट इज़ द इशू हेयर? नो इशू हेयर. अब आ जाए जनाब पाकिस्तान के आईन की तरफ. यह आज का तीसरा पॉइंट है, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान. 1974 में किसी मौलवी ने नहीं, भुट्टो के दौर में, भुट्टो की हुकूमत में पार्लियामेंट के अंदर बाकायदा बहस हुई, कई घंटे जारी रही, बिटवीन याहिया बख्तियार और मिर्जा नासिर अहमद जो उस टाइम पे खलीफा था इनका, इनके बीच में एपिक डिस्कशन हुई, बहस हुई, और ये डिबेट हुई पार्लियामेंट में. और उस डिबेट की जो कॉपी है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ अपने जो व्यूअर्स हैं उनके लिए, कि ये वो अगर आपको शायद नज़र आ जाए तो ये वो बेसिकली उसका ट्रांसक्रिप्ट है, जो डिबेट हुई थी उसका ये ट्रांसक्रिप्ट है. और इसको अगर मैं स्क्रॉल करूं तो ये इस तरह से, ये पूरे नोट्स जो हैं उस डिबेट के, ये 3000 सफ़े हैं, 3000 पता नहीं 500 कितने सफ़े का ये पूरा डॉक्यूमेंट मेरे पास पड़ा हुआ है इस वक्त. ठीक है, सो ये क्या है, ये ऐसा डॉक्यूमेंट है जो कि ये जो 1974 में 5 अगस्त 1974 को मंडे को जो ये बहस हुई थी उसके ये पॉइंट्स हैं, और फिर जो सब्सिक्वेंट डिबेट्स हुई थी उनके भी पॉइंट्स हैं, और फिर फाइनल कंक्लूजन है. ओवर 3000 पेजेस ऑफ दिस डॉक्यूमेंट ये यहां हमारे पास मौजूद है, जिसके अंदर याहिया बख्तियार ने एक जबरदस्त केस बिल्ड किया और पूछा कि जी असल में अब ये जो खत्मे नबूवत वाला मसला बना हुआ है, इनका फैसला कर लो ये क्या है ये लोग. और फिर उनसे सवाल पूछे गए आपके खलीफा के बारे में, इस्लाम के बारे में, ये वो. इन दी एंड ये मामला खत्म कहां पर हुआ, जहां पर भुट्टो साहब भड़क उठे और उन्होंने कहा कि बस अब तो रैप अप करो इस सारे मामले को और अब इनको हम काफिर डिक्लेयर कर रहे हैं. वो तब हुआ था जब उन्होंने मिर्जा नासिर अहमद से पूछा था, याहिया बख्तियार ने, कि आप हमारे बारे में क्या समझते हैं, हमें, हम मुसलमान हैं या मुसलमान नहीं हैं. तो उसने कहा था कि मैं आपको काफिर समझता हूं. पार्लियामेंट के अंदर उसने क्लियरली कहा था कि मैं आपको, ये ट्रांसक्रिप्ट मौजूद है, उसने कहा मैं आपको काफिर समझता हूं. मीनिंग के जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानता है वो काफिर है, और जो यानी उधर जो रुकता है वो काफिर है, जो आगे चला जाता है वो फिर मोमिन हो जाता है. बट बहरहाल टुवर्ड्स द वेरी एंड यू फाइंड के जहां पे ये डिबेट खत्म हुई थी वो इसी बात पे हुई थी जब उसने कहा था कि जी मैं आपको काफिर समझता हूं. मीनिंग के पूरा पाकिस्तान जो था, रेस्ट एक माइनॉरिटी जो है वो पूरे पाकिस्तान को कुफर का फतवा दे चुकी है कि हमारी किताबों में, और वो मिर्जा गुलाम अहमद जो था वो पहले से कह रहा था कि ये काफिर है. तो ये जो है ना मिर्जा नासिर अहमद है, उसने कोई नई बात नहीं की, उसने वही कहा था जो उनकी किताबों में था. और याहिया बख्तियार ने बेसिकली उसको एक्सपोज कर दिया था कि आपकी जो किताबों वाली बात है आप मुंह पे कह देना हमारे, छुपा क्यों रहे हैं. क्योंकि ये इनका एक फरेब और धोखा था कि वो ऊपर से कहते थे नहीं आप भाई हैं, हमारे साथ हैं, मोहब्बत की बात है, लेकिन अंदर से जो सच था वो फिर सामने आ गया, जिसकी वजह से फिर कहा गया कि अगर ये हमारे बारे में बिलीफ ये कह रहे हैं तो फिर दिस इज एन एक्ट ऑफ कुफर इटसेल्फ, कि आपने मुसलमान बॉडी को ही काफिर करा दे दिया. Don't be blind, tell me now, what do you see?